हेलो दोस्तों, आज मेरा शॉप में जिगजैग सुजुकी कंपनी का एक बाइक मेरा पास आ चुका है। और ये बाइक मैंने फाइनली स्टार्ट किया। स्टार्ट करने के बाद मैंने साउंड क्वालिटी देखा। साउंड क्वालिटी इतना अच्छा नहीं है। इसका टाइमिंग टेंशनर है, वो टेंशनर ख़राब हो गया है। और इसका ट्रैफिक का बहुत ज़्यादा आवाज़ आ रहा है। मैंने टेंशनर और ट्रैफिक दोनों सेट करने वाला हूँ। और इसका जितना पार्ट था मैंने पूरा खोल के मैंने बाहर निकाल दिया। टैंकी साइड कवर जितना था मैंने पूरा बाहर निकाल दिया। और इसका मैं अभी काम करने वाला हूँ। इसका टॉप कवर मैंने खोलने वाला हूँ। मैंने टाइमिंग मैंने टॉप में ले लिया। और इसका ट्रैफिक देखा, ट्रैफिक बहुत ज़्यादा लूज है। इसका अभी फाइनली दोनों मैंने एडजस्ट करने वाला हूँ। एडजस्ट हो गया मेरा, दोनों ट्रैफिक एडजस्ट हो गया। टेंशनर भी मैंने नया डाल दिया। कुछ मैकेनिक भाई लोगों ने गलती किया था, इसका टाइमिंग चेन नया डाला है। इसका टेंशनर इतना अच्छा नहीं था, वो उसको डाल के वो कस्टमर को भेज दिया है। इसके लिए इसका साउंड क्वालिटी अच्छा नहीं है। आज मेरा शॉप में आया और मैंने इसका फाइनली काम मैंने कर दिया। मैंने टाइमिंग टॉप में लेके मैं इसका फाइनली मैंने इसका प्रॉब्लम सॉर्ट आउट मैंने कर दिया। ऐसा वीडियो आप लोगों का पास मैं लाते रहूँगा। और मेरा चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है, आप लोग सब्सक्राइब कीजिए, फॉलो कीजिए, शेयर कीजिए और अच्छा लगे तो लाइक भी कीजिए। ऐसा वीडियो मैं लाते रहूँगा। और मैंने पूरा जितना इसका कवर वगैरह जितना था मैंने पूरा फाइनली मैंने खोल दिया था। और खोलने के बाद मैं पूरा फाइनली मैंने अभी फिटिंग कर दिया। और इसका साउंड क्वालिटी बहुत अच्छा है यार। अभी दोनों रोकार और टेंशनर मैंने सेट कर दिया। पूरा कम्प्लीटली गाड़ी रेडी हो गया। आप लोग देख पा रहे हैं।